हेलो दोस्तों, बड़ों को नमस्ते और छोटों को हाई फाई। स्वागत है आप सबका और एक नए वीडियो में। तो इस वाले वीकेंड में हम निकल चुके हैं एक बढ़िया से वाइजैक के नियर बाय डेस्टिनेशन को। गाइस, हम यानी मेरे दोस्त और आप सब लोग। अभी तो मुझे आदत सी हो गई है आप सबको भी अपने ट्रिप्स में शामिल करने की। गाइस, आई हाईली रिकमेंड कि अगर आप यहाँ आ रहे हो तो गूगल मैप्स तो आपको रास्ता दिखा देगी, बट लोकल को पूछ कर ही जाना, क्योंकि ये रोड थोड़े से कंफ्यूजिंग है और 10 किलोमीटर पहले से ही आपको वाटरफॉल्स जाने का बोर्ड दिखाई देगा और उससे पहले नहीं। तो ये रोड्स है एक वाटरफॉल तक पहुंचने के लिए जो वाइजैक से करीब 80 किलोमीटर दूर है और जिसके कई नाम हैं। यस गाइस, मैंने आज से पहले कभी नहीं सुना था कि किसी वाटरफॉल्स के इतने सारे नाम हो और उसे हर नाम से बुलाया जाता हो। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ सरिया वाटरफॉल्स, वल्लभू वाटरफॉल्स, बाहुबली वाटरफॉल्स, देवरापल्ली वाटरफॉल्स। जी हाँ गाइस, ये सब एक ही वाटरफॉल का नाम है। इसे डेंजरस वाटरफॉल्स भी बोला जाता है गाइस। वो मैं आपको आगे जाके दिखाना चाहूँगा कि क्यों मैंने ऐसे कहा। वेल, हम पहुंच गए गाइस देवरापल्ली वाटरफॉल्स में। बाइक्स हमने पीछे पार्क कर दिए हैं और क्या बढ़िया लोकेशन है यार। चारों तरफ पहाड़ और बीच में वाटरफॉल्स। इसे कहते हैं बीइंग नियरेस्ट टू द नेचर, इजंट इट गाइस? तो हम पहुंच गए हैं वाटरफॉल के पास गाइस। यहाँ से आपको अगर ऊपर टिप के पास जाना है तो वो वाटर क्रॉसिंग पार करना पड़ेगा, जो कि मुझे नहीं लगता मैं ऐसा कुछ ट्राई करने वाला हूँ। पता है नहीं मेरे दोस्तों के बारे में। वेल, इसीलिए शायद इसे डेंजरस वाटरफॉल्स के नाम से भी जाना जाता है।
पर आपको लोग दिखेंगे जो एक्चुअली ये क्रॉस करके आगे गए हुए हैं, और आपको बिलीव नहीं हो रहा तो ये रहा सैंपल। सो प्लीज़ गाइस, अंटिल यहाँ ब्रिज वगैरह ना बन जाए इसे ट्राई मत कीजिएगा, क्योंकि जान बचेगी तो 100 और ऐसे वाटरफॉल्स देख सकेंगे आगे। और यही नहीं गाइस, इवन यहाँ तक आने का रास्ता भी बहुत ज़्यादा स्टीप और स्लशी था, क्योंकि बारिश का मौसम है और बाइक्स वगैरह तो बहुत ज़्यादा स्किड कर रहा था। सो आई सजेस्ट कि आप रेनी डेज में यहाँ ना ही आए तो बेटर है, क्योंकि एक तो गाड़ियाँ स्किड होगी और ऊपर से ये वाटर क्रॉसिंग का फ्लो और हाइट दोनों बढ़ जाएगा, विच मेक्स इट मोर डेंजरस। बट नेवरदलेस ये लोकेशन A1 है, जैसे कि मैंने पहले ही कहा था। तो गाइस, वाटरफॉल से निकलकर हम आ गए हैं अभी रायवाड़ा रिजर्वायर या डैम के पास। ज़्यादा नहीं, बस वाटरफॉल से 15 किलोमीटर दूरी है। तो सोचा कि वाटरफॉल तो घूमना हो गया और थोड़ा सा टाइम बचा था, तो क्यों ना आपको रिजर्वायर भी दिखाते हुए ले चलूँ। ये मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि बचपन में ड्राइंग टीचर जब होमवर्क देते थे तो इसी जगह से इंस्पायर होकर देते थे। कमेंट्स में आप भी बताना गाइस कि कभी आपने भी ये बोट वाला फ्रेम, जैसे कि जस्ट थोड़े से पेड़ और एक बोट और पूरा वाटर ड्राइंग कभी किया है तो। आई नो साउंड सिली, बट मैं जानना चाहता हूँ।
इस वीडियो को आज के लिए इतना ही रखते हैं गाइस। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट और शेयर कर देना। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर प्रेस कर देना। मैं आपसे जल्दी मिलूंगा और एक बढ़िया वीडियो के साथ। Until then, do take care of yourselves. Stay blessed and stay happy. Bye bye.